अस्सलामुअलैकुम। आए हम आपको ज़ू की सैर करवाते हैं। ये देखें जी, ये है कछुआ, काफ़ी बड़ी उम्र का है। वो सामने देखें, वो भी दो और हैं। बच्चा बुच्चा लो नहीं जी, है। ये आ गए हिरन, स्पॉटेड गज़ैल। खूबसूरत है ना। अच्छा जी, वो बच्चा बैठा हुआ। ओ वाह, वाइट टाइगर, बहुत खूबसूरत है। थोड़ी सी दिखाओ अच्छा भाई। जी, अभी इधर आएगा ना मुड़ के फिर लॉयन, दिखाएंगे। क्या बात है। लो जी, लो जी, भालू आ गए जी, भालू, मोटे ताज़े आलू। लो भाई बच्चों, ये देखो जिराफ, क्यों? छोटा जिराफ है ये, छोटा जिराफ अभी अपनी, ओहो, ये तो पूंछल खुजा रहा है। अरे वाह, अपनी पूछ खा रहा है पागल। ओ ऑस्ट्रिच, क्या बात है। क्या ये क्या कर रहा है भाई। ओ एक वो खड़ा हुआ, ये रहा, ये जा रहा है, कहाँ जा रहा है, रुकना, कहाँ को चला रे, रुक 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 रुक। ओ ज़ेबरा, मोटा ताज़ा ज़ेबरा, वाह जी वाह, क्या खूबसूरत कलर है इसके। ओ गिनी पिग, छोटे छोटे, रैबिट की तरह के छोटे छोटे, कितने प्यारे लग रहे हैं। वो ग्रे पैरेट वो ऊपर आके चिपके। ओ चकोर, ये फेजेंट, उड़ के जा रहे हैं। मोर भी मिक्स हैं। ओ यहाँ पे ग्रे पैरेट भी हैं, मोर भी हैं, वाह जी वाह, इतनी बड़ी जगह। ओ जी, टाइगर आ गया। कोई यहाँ से अंदर गिर भालू, जाए तो वो तो गया। भालू के बाद टाइगर, टाइगर के बाद ये आ गए कूंज, सुरखाब, क्या बात है, कितने खूबसूरत लग रहे हैं, ठुमक ठुमक के चल रहे हैं। वेरी गुड। लो जी, इसके बाद पेश खिदमत है वाइट लाइन, क्या बात है। चलें जी, बहुत शुक्रिया।